अरे बाप रे बाप, जो भी चोर मेरा गाड़ी चुरा कर ले जा रहा होगा आज उन चोरों के साथ पोपट होने वाला है। और देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी का है। लगता है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटे, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ जरूर लिख देना। इस गाड़ी का तो पापड़ बन गया।